हेलो गाइस, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे हर्ष राइडर वीलॉग। और आज हम जा रहे हैं बाइक की सर्विसिंग के लिए, थर्ड सर्विस करने के लिए। आज कितना बड़ा फटका लगने वाला है वो तो वहीं चल के पता लगेगा। तो मिलते हैं आपको बाइक में। तो गाइस हम लोग निकल चुके हैं बाइक की सर्विसिंग के लिए। थर्ड सर्विसिंग होती है और वहाँ पर चल के पता चलेगा। हम जा रहे हैं औरम कावासाकी। हम वहाँ पता चलेगा कि कितना अमाउंट का हमें फटका लगने वाला है। तो गाइस हम निकल पड़े हैं औरम कावासाकी की ओर जाते हुए। तो आपको थोड़ा एक्सपीरियंस करा दें। बहुत पावर है भाई, निंजा किसी के से कम नहीं है भैया, ये तो मानना पड़ेगा। मामा खड़े हैं, देखते कोई अच्छे रिएक्शन ना मिल जाए। और कोई रास्ता है, रिस्क ले या नहीं ले गाइस बताओ। सामने मामा खड़े हैं, वहाँ से भी जा सकते हैं। ट्रैफिक पुलिस खड़े हैं सामने, जा सकते हैं या नहीं। मेरे को लगता है रिस्क नहीं लेना चाहिए भैया, मोड़ लेते हैं, है ना। किस्मत वैसी ख़राब चल रही है, मामा से रिस्क नहीं लेना। तो हाँ गाइस, हमने शॉर्टकट ले लिया है। वहाँ पीछे ट्रैफिक पुलिस खड़ी थी और आपको तो जैसे पता ही, हमने साइलेंसर लगवाया, आपने मेरी अगली वीडियो में देखा ही होगा। तो हमें घूम के जाना पड़ेगा और कोई चारा नहीं है। बता दूं आपको, पता नहीं हो तो हमने क्यों मोड़ा बाइक। हमारे पास डॉक्यूमेंट तो सब कुछ है, पर एग्जॉस्ट उसका 10,000 का चालान है। आज हमको सर्विस किसी हाल में करवानी ही है, तो हम कैसे चालान से बचे। इसलिए हमें लेना पड़ा शॉर्टकट। तो गाइस, ट्रैफिक पुलिस से बचते हुए, हम शॉर्टकट लेते हुए हम आगे निकल आए हैं और चलते हैं अपने औरम कावासाकी पे। बाप रे, देखो गाइस, एग्जॉस्ट लगाने का यही नुकसान होता है। हर बार का डर रहता है कि ट्रैफिक पुलिस वाले ना पकड़ ले। हम तो ऊंचे बंदे भी नहीं है भाई, हमें जान पहचान भी नहीं है कि वैसे कुछ छोड़ दे। आजकल जान पहचान होने के बावजूद भी नहीं छोड़ते। और इनको सैल्यूट देना चाहिए जो जान पहचान के बावजूद भी ना छोड़े। लोग होते हैं, अरे ये तो इसका बेटा, उसका बेटा, चलो जान रहे उसको छोड़ दो। इस बात की पुलिस वालों से दाद देनी पड़ेगी। मेहनत ईमानदारी से काम करते हैं, पर हम हैं राइडर, हम एग्जॉस्ट नहीं लगाएंगे, काम कैसे चलेगा ब्रो, समझ रहे हो ना। तो गाइस हम आ गए हैं छतरपुर मंदिर। बस तो गाइस हम पहुंच चुके हैं औरम कावासाकी। लगता है बाइकों की नई शिपमेंट आई है और हम चलते हैं पीछे। यहाँ पे पीछे आपको नहीं पता होगा तो बता दूं, सर्विस सेंटर है, पीछे से ही एंट्री मिलती है। और ये हम पहुंच गए। सर्विस अभी टाइम लगेगा, जिस टाइम में हम चलेंगे आपको बताएंगे क्या क्या एक्सचेंज होता है, क्या क्या ऑयल फिल्टर डलते हैं, क्या सिस्टम होता है। तो हेलो गाइस, ये देखिए वॉशिंग शुरू हो गई है। वॉशिंग के बाद जाइए, खड़ी हो गई यहाँ पे और आगे का प्रोसेस हम आपको बताएंगे। तो गाइस चेन लूब होके आ गई है, वॉशिंग से आ गई, अब तेल निकल रहा है हमसे। ये पुराना ऑयल जो वेस्ट है, तो देखो तरफ गंदा वाला एकदम चारकोल कैसा है।
ये यहाँ से लीक हो रहा है। अभी ये क्या हो रहा है बाइक में? ये क्या लग रहा है? ये सर ऑयल फिल्टर। ये ऑयल फिल्टर लगेगा अभी, तो भैया निकाल रहे हैं कैसे निकलता है। ये पुराना ऑयल फिल्टर है, ये भैया नया ऑयल फिल्टर निकाल रहे हैं। तो कैसा आता है ऑयल फिल्टर देख सकते हैं। यहाँ पे अभी हम, ये एयर फिल्टर है, ये यहाँ लगता है। ये बहुत गंदा हो गया, जिससे साफ करके नया एयर फिल्टर डालेंगे यहाँ पे। हो गया पूरा रबड़ से बना है। कितना हल्का लग रहा है। एयर फिल्टर सेट हो चुका है। अब इंजन ऑयल डालने जा रहा है। ये आखिरी काम है गाइस, इंजन चेक कर रहे हैं कंप्यूटर। मुझे कुछ ऐसा जैसे ये कंप्लीट हो जाएगा तो फुल रेडी हो जाएगी, बस कोटिंग करेंगे यहाँ पे। तो हम चलते हैं घर और आपको बताते हैं कितना क्या खर्चा आया। फाइनली हम घर आ चुके हैं गाइज, और ये है मेरा जो सर्विस का बिल आया है। एक थर्ड सर्विस का कॉस्ट है समथिंग 6885 का समथिंग, आप देख सकते हैं इतना है। और ये पीछे स्पेयर पार्ट्स के भी हैं, और सब मिला के 6885 का बिल आया। करते अपने ब्लॉग को एंड। कैसा लगा आपको बताइए, लाइक करिए, कमेंट करिए, सब्सक्राइब करिए, और मिलते हैं किसी ऐसे ही अगले ब्लॉग में। बाय बाय।